आज हम इस भैंस का दूध निकालने जा रहे हैं। वो मामा बाट गिर रहा क्या? बात कह रहे हैं। अच्छा ठीक है, तो मैं इस भैंस का निकालेंगे। जे वारी रही आपको, जे इसका बच्चा तो फिलहाल हम नहीं है। देख रहे कैसे निकालने दे रही है, पास तो लिए देख रहे।
दिया दूध, मैं चल रहा हूँ, पसीना आ गया यार भाई।